हेलो गाइस, देख रहे हैं इस वीडियो में आंटी जी को देख रहे हैं ना, स्पाइन पेन है। देखिए, इस ट्रीटमेंट के बाद रिलीफ बहुत हो जाता है और बैक पेन भी है इनको। देखिए, देखिएगा, ये देखिए, यस यस, देखिए ना कैसे कैसे ट्रीटमेंट होता है। पूरा बॉडी को जितना हड्डी हो चाहे ना सबको फुटका देता है जैसा लगता है। देख रहे हैं ना, अब पेशेंट से बात करें, कितना रिलैक्स मूड में बात कर रहे हैं पेशेंट, कितना ठीक हो गया। अगला वीडियो देखने के लिए लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर कर। फिर अगला वीडियो में देखो।